रिंग्स रेलवे ने बाबा श्याम के लक्खी मेले के दौरान आने वाले श्रद्धालुओं के लिए जयपुर में रिंग्स और रिंग्स से जयपुर के लिए 4 मेला स्पेशल यात्री रेलगाड़ियों का संचालन 5 से 6 मार्च को प्रारंभ कर रहे हैं। उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण ने बताया कि 5 मार्च से जयपुर से रिंग्स व रिंग्स के लिए यात्री रेलगाड़ी का 11 मार्च तक संचालन करेगी। यात्री रेलगाड़ी जयपुर से 5 मार्च की दोपहर 3:45 पर रवाना होगी, जो कि शाम 5:40 तक रिंग्स पहुंचेगी। यात्री रेलगाड़ी रिंग्स से शाम 6:10 पर रवाना होगी, जो कि रात 7:35 पर जयपुर पहुंचेगी। इन दोनों रेलगाड़ियों का ठहराव डेहरका बालाजी, नींदड़, बैनाड, चौमू, सामौद और गोविंदगढ़ मलिकपुर रेलवे स्टेशन पर रहेगा।